बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मांडरी के मकाम पर मौजूद हूँ। नारायण वैली मांडरी का मकाम है। ये मनूर का खूनी नाला है जो 2022 के सैलाब में जिसने तबाही मचाई थी, ये आज एक दफ़ा फिर बिफर गया है और इसने मांडरी बाजार का जो पुल है मेन रोड का, ये पुल भी अपने साथ बहा कर ले गया और शदीद किस्म का जो है तूफान आ गया है और जो दरिया कुनार है उसको भी इसने बंद कर दिया है। यहाँ पे झील बन गई है। तो खुदा रहा जितने भी लोग गड़ी अबीबुल्ला बालाकोट साइड पे दरिया किनारे हैं, उनसे गुजारिश है कि वो अपना ख्याल रखें, मोहतात रहें और दरिया से दूर रहें। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि ताकि खुदा न करे कोई बड़ा नुकसान हो।